एक वीडियोकॉन का पीसीबी है। इसके अंदर सब कुछ चालू था, कभी पानी आता था कभी पानी नहीं आ रहा था, वो प्रॉब्लम था। तो हमने आज वो रिपेयरिंग कर दिया है। अब देख सकते, मैं दिखाता हूँ पीछे से ये पीसीबी में क्या था। ये पीसीबी के अंदर पूरा ट्रैक जल गया था, फायर हो गया था, तो हमने वो ट्रैक यूज सान दिया है। तो मेरा ये पीसीबी ओके कर दिया है। अभी वो पानी भी आना चालू हो गया, देख सकते। ये पीसीबी यहाँ से ट्रैक ख़राब थे पानी के हिसाब से, तो आप जब हमने वो रिपेयरिंग कर दिया है, देख सकते हैं वीडियोकॉन का पीसीबी था, वॉशिंग मशीन का। हमने आज रिपेयरिंग कर दिया उसको।